हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ प्रिंटर के बोर्ड के बारे में। जो भी भाई प्रिंटर रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही काम आने वाला है, तो पूरा वीडियो देखिएगा। तो ये वीडियो में सबको बताने वाला हूँ कि ये सब बोर्ड जो आप देख रहे हैं ये सब होलसेल भाव में मिलने वाला है। ये प्रिंटर के सारे कोई भी मॉडल हो, प्रिंटर, जेरोक्स मशीन, उसके सभी बोर्ड आपको होलसेल रेट में मिलने वाला है। तो जिसको भी रिक्वायरमेंट रहेगी वो हमें कमेंट बॉक्स में आप मैसेज कर सकते हैं, या तो आपका नंबर शेयर कर सकते हैं, तो आपको कांटेक्ट करेंगे और एकदम बेस्ट प्राइस में देंगे आपको, होलसेल प्राइस में प्रिंटर के बोर्ड, जेरोक्स मशीन के बोर्ड। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।